तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे आ गया हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना होगा गाइस, ये जो ऐप मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, वो उसको बहुत ही ध्यान से देखिएगा और बहुत ही अच्छा ऐप है गाइस। आपके कीबोर्ड का जो भी आपने अभी तक एक्सपीरियंस किया होगा टाइपिंग में, उसको नेक्स्ट लेवल कर देगा गाइस। तो ध्यान से देखिएगा। आप सबसे पहले आपको क्या करना होगा, अपने प्ले स्टोर पे जाना है। तो चलिए प्ले स्टोर पे चलते हैं। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे टाइप करना है, देख सकते हैं मैंने एक कीबोर्ड पहले से ही एक्टिवेट करके रखा है, ओपन करके रखा है। इसमें आप देख सकते हैं स्क्रीन पे अपने कि यहाँ पे अपने ऑटोमेटिक यहाँ पे आप ये कलर चेंज कर रहा है। ध्यान से देखिए, आप देख सकते हैं जैसा कि स्क्रीन पे ये ऑटोमेटिक कलर चेंज कर रहा है। तो इसके लिए आपको कौन सा ऐप है, ध्यान से देखिएगा, मैं अभी आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको टाइप करना है LED। यहाँ पे देख सकते हैं LED कीबोर्ड लिख के आ रहा है फर्स्ट ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे जो सबसे आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा देखने को, यहाँ पे उस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद गाइज देख सकते हैं इस तरह का कुछ इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे मैंने पहले से इसको डाउनलोड करके रखा है। तो आपको बताने के लिए मैंने यहाँ पे इसलिए इसको प्रोसेस फुल बताया है, तो यहाँ से तक ध्यान से देख लीजिएगा। और ये जो फर्स्ट का ऑप्शन है LED कीबोर्ड इमोजी फॉन्ट RGB, आप यहाँ पे इसको देख लीजिएगा। इसे डायरेक्ट यहाँ से ओपन करते हैं। चलिए, मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा है जैसा कि। और यहाँ पे गाइस एक बात और बता दूँ, यहाँ पे जब भी आप अपना कीबोर्ड का थीम्स चेंज करेंगे तो यहाँ पे आपको एड्स वगैरह आएंगे, तो इसको इग्नोर करिएगा। बहुत ही इरिटेटिंग है, बट इग्नोर करिएगा। चलिए यहाँ से बैक करते हैं इसको और देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा फ्रंट में आपके। उसके बाद आपको ढेर सारे यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन पे बहुत सारे आपको थीम्स मिलेंगे जो फुल्ली ऑटोमेटिक चेंज होंगे। हर कलर आपको यहाँ पे चेंज होकर दिखाएगा कीबोर्ड पे। तो जैसा कि यहाँ पे आप हर बहुत सारे ढेर सारे यहाँ पे आपको चेंजेस कलर के कीबोर्ड मिलेंगे। कोई भी आप एक यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। जैसा कि मैं समथिंग ये वाला कर रहा हूँ, लॉयन का, RGB लॉयन का। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे मैंने जैसा कि आपको बताया था ऐड वगैरह ज़रूर आएंगे, इसको इग्नोर करना है। देन यहाँ से कट कर देना है इसको। और यहाँ पे देख सकते हैं इंटरफेस आ जाएगा कुछ इस तरह का। और आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं गेट थीम्स का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे ये एक एग्जांपल देगा कि इस तरह का कुछ इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पे टाइप करके देख लेना है कि आपको ये अच्छा लग रहा है कि नहीं। जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक कलर चेंज हो रहे हैं। चलिए अब दूसरा वाला एक्सपीरियंस करते हैं कैसा होता है। यहाँ से बैक जाना है। बैक जाने के बाद गाइस कोई भी आप दूसरा भी या फिर बहुत सारे ढेर सारे यहाँ पे आपको यहाँ पे कीबोर्ड मिल जाएंगे टाइपिंग के। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे LED पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पे कोई एक और मैं चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। तो जैसा कि मैं कौन सा चूज़ करना चाहता हूँ, यहाँ पे जैसा कि मैं ये RGB लाइटिंग करके यार इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे फिर ऐड शो होगा, तो इसको इग्नोर करना है गाइस और कुछ समय वेट करना है। और बहुत ही अच्छा है, आपको नेक्स्ट लेवल कर देगा ये टाइपिंग आपकी। अगर आपके कोई बगल में बैठ के आपका टाइपिंग देख रहा है तो आपसे ज़रूर पूछेगा ये कौन सा ऐप है, आपने कैसा इसको डाउनलोड किया है, आपको वो ज़रूर पूछेगा। तो बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। तो यहाँ से चलिए इसको बैक करते हैं। बैक करते हैं गाइस। यहाँ पे ये ऐड बहुत ही तंग करके रखे हैं। तो चलिए जैसा कि देख सकते हैं इस तरह का कुछ इंटरफेस आ जाएगा। उसके नीचे फिर सेम टू सेम उसी तरह प्रोसेस करना है गाइस। गेट थीम पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस जैसा कि देख सकते हैं ये वाला इस तरह का कुछ इंटरफेस आ जाएगा स्क्रीन पे और काफ़ी बेहतरीन लग रहा है गाइस ये। यहाँ पे आप अच्छा टाइपिंग कर सकते हैं और यहाँ पे एक अच्छा यहाँ पे टाइपिंग करने का ये फ़ायदा मिलेगा गाइस। यहाँ पे जब भी आप किसी भी अक्षर पे या पे वर्ड पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे पॉपअप बन के ऊपर आ रहा है कि आपने क्या टाइप किया है। यहाँ पे फ्रंट में आपको मिल जाएगा पहले ही, जहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। चलिए अब यहाँ से पूरा बैक जाते हैं। बैक जाने के बाद गाइस यहाँ पे कुछ सेटिंग्स वगैरह भी दिए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे आपको यहाँ पे ये सब मिल जाएंगे। और यहाँ पे आप सबसे नीचे कॉर्नर पे देख सकते हैं सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद कुछ सेटिंग्स है गाइस, जो आपको इनेबल करना है या नहीं करना है ये आप पे डिपेंड करता है। तो सबसे पहले क्या करना होगा, आप ऊपर से देख सकते हैं यहाँ पे लैंग्वेजेस का भी ऑप्शन आ रहा है कि आप किस लैंग्वेज में आपको यहाँ पे चाहिए। यहाँ पे बहुत सारे लैंग्वेज भी आ जाएंगे। देन उसके बाद क्या करना है गाइस, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे साउंड ऑन की प्रेस करके आ रहा है। मैंने इस पर ऑन रखा है, जिससे जब भी मैं टाइप करूँ तो उस पर साउंड आए। यहाँ पे ढेर सारे साउंड आपको मिल जाएंगे। कुछ समय आपको वेट करना है गाइस। यहाँ से जैसा कि मैं यहाँ से बैक करता हूँ इसको, यहाँ पे ढेर सारे आपको साउंड्स मिल जाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आपको एक आध सुनाता हूँ क्लिक करके। जैसा कि देख सकते हैं ये सब साउंड्स है। और उसी के जस्ट नीचे आपको देख सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम दिया गया है कि आप किस तरह से अपना एडजस्ट कर सकते हैं, साउंड का वॉल्यूम तेज़ या धीमा कर सकते हैं। ठीक है गाइस, अब यहाँ से बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको यहाँ पे और भी बहुत सारे मिल जाएंगे आपको देखने को। यहाँ पे सेटिंग बहुत सारे मिल जाएंगे, आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो भी आपको बेस्ट लगे आप वह सेटिंग कर लीजिएगा। और यहाँ पे सेकंड आता है, यहाँ पे देख सकते हैं वाइब्रेट व्हेन टाइपिंग। यहाँ पे ये वाइब्रेट भी करेगा। आप इसको जब ऑन करेंगे तो यहाँ से ऑन कर लेना है गाइस। ऑन करने के बाद गाइस आपको क्या करना है, यहाँ से कर लेते हैं इसको। यहाँ पे जब भी आप ऑन कर लेंगे इसको, देन यहाँ से बैक जाएंगे या फिर कहीं भी कुछ भी टाइपिंग करेंगे, ठीक है। जैसा कि मैं व्हाट्सएप खोलता हूँ, सबसे पहले यहाँ पे मेरा भाई का, मैं इसी से चैट करता हूँ, जैसा कि समथिंग ऐसे। जब भी आप इस तरह कोई भी टाइपिंग करेंगे कीबोर्ड पे, जैसा कि आप देख सकते हैं साउंड का भी आपको सुनाई दे रहा होगा काफ़ी अच्छे से। और यहाँ पे वाइब्रेट भी होगा जब भी आप किसी भी वर्ड पे यहाँ पे टाइप करेंगे, तो काफ़ी अच्छा लगता है, यूनिक सा। और यही था गाइस आज का वीडियो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड लाइक शेयर आल्सो कमेंट्स। चलिए मिलते हैं और न्यू वीडियो के साथ। और आपको कैसा वीडियो लगा ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले न्यू वीडियो के साथ।